आप देख सकते हैं ये है अड़ंकेल, ये है अड़ंकेल की खूबसूरती। और सुबह सुबह का टाइम है, बहुत हसीन नज़ारा है। आप ये देखें, बाकी ज़्यादातर लोग यहाँ पे टूरिस्ट जितने भी आए हैं वो सो रहे हैं, लेकिन कुछ दीवाने, कुछ मस्ताने, कुछ कुदरत के करीब रहने वाले अभी भी जाग रहे हैं।